तो हाय गाइस मु वैष्णव तो मु अच्छी कोची रे आउ ये गोटे जिनस देखेबी आपण मानक ओके तो ये हूँ आगर टाइपिंग मेसिन एवं सीना गोटे क्लिक रे सब किसी लिखी जाऊँगी किंतु आगे केते मेहनत करथिला हाथ रे लिखा पड़ुला तो ये अच्छे आउ गोटे गोटे लेटर माने जो पेज अच्छे ना कि सेटा को 50 रुपीस बोले कहते 50 टंका देखिए आउ जन लिखे अच्छा है आओ। करके टाइप करेगा तो कैपिटल लेटर्स आएगा। ये टाइप करेगा ऐसे करेगा तो नीचे लाइन में आएगा। और ये बटन है ये प्रेस करें ऐसे ऐसे करेगा तो किधर भी जा सकते हैं। टाइप करें थोड़ा और थोड़ा और इसको निकाल भांगी मुंगा दे सर हर नाइन है सेटा से स्विच भी कर तो ले गाइस मु सबुठार पुराना टाइपिंग मेसिन जो हैंड टाइपिंग कर से टाइपिंग कर आपण मैंने देख
କ'ଣ ଲେଖିଛ ଦେଖ କ'ଣ ଲେଖିଲି ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଓକେ। ତ ଇଏ ହେଉଛି ଆଗର ପୁରୁଣା ମେସିନ୍ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସମସ୍ତେ ଟାଇପିଂ କରୁଛନ୍ତି ଆଉ ଲେଟର୍ ମାନେ ପଠାଉଛନ୍ତି ଓକେ। କେମିତି ଆଡ୍ରେସ୍ ଦିଆଯାଇଛି जय जगन्नाथ। हमारा टाइपराइटर्स है फोर्ट कोची में इधर सेंट फ्रांसिस चर्च का ऑपोजिट साइड में है। इधर आओ पोस्ट कार्ड में टाइप कर सकता है और 50 रुपये है ओके और एक पोलरॉइड भी दे देगा, एक फ़ोटो भी दे देगा आपको। ओके। थैंक यू। तो यही करते टाइपिंग करके बर्ତ୍ତमान पलि आसिलु देन बहुत मजा भी आसला यार। पुराना हेले भी कौन ओल्ड इज गोल्ड बहुत बढ़िया बहुत बाकी कष्ट तो करूଥିଲେ आगे है एवं सीना गोटे क्लिक्रे फट से बाहरी पड़े किंतु केते ताकू इे कर मार इे कर मैंने आकू पच करना लाइन बाय लाइन भी देख कर देखली के माने कष्ट का यार से मैंने प्रोवाइड कराऊँगा भल कथा 50 टंकार लिखब तापर आहरी कौन से देवे बोली कहले किंतु आमको फ्री रे करदेले हांडी लिखि दे एन ना लेकिन हमको फ्री रे करदेले ओके फ्री रे देले टाइपिंग करने खुशी लगला। तो आपण जिनस के देखी नथिबे कहीं ना कड़े एत नाई का कोचीर अच्छे जदि आपण देखी तो कमेंट करते रही जय जगन्नाथ।